बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़ुबैर अवान। मेरी आज की वीडियो दरियाए रावी से है। दरियाए रावी इस वक्त मुकम्मल तौर पर बिफर चुका है। एक मरतबा पहले सन 1988 में लाहौरियों ने और जो यहाँ की आवाम थी उन्होंने पानी का इस कदर चढ़ाव देखा था जो आज उन्हें फिर देखना पड़ रहा है। यहाँ पे आप अगर खड़े हो तो आप जो पानी की आवाज़ है उसको महसूस कर सकते हैं। फिर आप ये ज़रा देखें कि पानी का जो चढ़ाव है, जो पानी का बहाव है, जो पानी का प्रेशर है वो किस कदर तेज़ है, और फिर आपको पानी में लहरें बनती दिखाई दे रही होंगी। तो इससे आप अंदाज़ा लगाएं कि दरियाए रावी में इस वक्त किस कदर ज़्यादा पानी भर चुका है। फिर ये जो आपको सामने पुल के पिलर्स दिखाई दे रहे होंगे, वहाँ पर निशानात लगे हुए हैं कि यहाँ पर पानी के जो चढ़ाई है वो कितनी ज़्यादा है। तो फिर आप अंदाज़ा लगाएं कि जो उनके फिक्स पॉइंट्स से उन तक पानी पहुंच चुका है। बताया ये जा रहा है कि अभी इस वक्त 78,000 क्यूसेक के करीब यहाँ से जो पानी है वो गुजर है, जबकि आज रात तक 1,70,000 से 78,000 के करीब जो सैलाबी रेला है वो गुजरने का खतरा है। अब ये पानी क्यों ज़्यादा इस वक्त रावी में हो चुका है, उसकी वजह यह है कि भारत की जानिब से एक मरतबा फिर से वही अभी जारियत की गई है, उसी हरकत को दोहराया गया, उनकी जानिब से पानी दरियाए रावी में छोड़ा गया है। अब यहाँ पर जो रेस्क्यू की टीमें हैं वो देख सकते हैं। इसके अलावा और डिपार्टमेंट्स हैं जो कि मुकम्मल तौर पर यहाँ पर अलर्ट हैं अपने शहरियों की हिफाजत के लिए, उनको बचाने के लिए। दरियाए रावी के करीब करीब जो देहात हैं, जो बस्तियाँ हैं, जो आबादियाँ हैं, उनको खाली करवाया जा रहा है ताकि खुदा न खास्ता किसी किस्म का कोई जानी नुकसान ना हो। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने दरिया के अंदर ही, जो कि कब्ज़ा ग्रुप है मुबैना तौर पर, उनकी जानिब से घर बना लिए गए थे, मकानात बना लिए गए थे, आबादी कायम कर ली गई थी। अब उन्हें शरीर ख़तरा है। यही वजह है कि यहाँ दरियाए रावी से उनको नकल मकानी करवाई जा रही है। तो अद्वियात यहाँ पर पहुँचा दी गई हैं, रेस्क्यू मौजूद है, सिविल डिफेंस मौजूद है, यहाँ पर दीगर जो इदारे हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। आप ज़रा एक मरतबा फिर से ये देखिएगा, आपको जब आप आम दिनों में आएँ या आज से आप अगर कुछ दिन पहले आते तो आपको यहाँ पर पानी ना होने के बराबर दिखाई देना था, मगर इस वक्त आप देखें कि पानी की रफ्तार इतनी ज़्यादा है, पानी इस कदर प्रेशर के साथ आ रहा है कि आपको देख के डर लग जाता है। तो ये रावी का पुल है। अब इस पुल के ऊपर जो लोग हैं करीबी आबादियों के, वो भी आकर यहाँ पर देख रहे हैं। तो इस वक्त अमीन साहब, ये सीनियर जर्नलिस्ट हैं, वो मेरे साथ मौजूद हैं। तो मज़ीद कुछ हम डिटेल इनसे भी लेते हैं। अमीन साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे टाइम दिया। क्या सूरत हाल है आज के दिन दरियाए रावी की? अच्छा, तो सबसे पहले बात तो ये है कि दरियाए रावी का जो कुदरती रास्ता था उसके साथ लाहौर के करीब खासतौर पर जो बड़ी छेड़छाड़ की गई है। जब भी हम दरिया का जो कुदरती रास्ता है उसके साथ छेड़छाड़ करते हैं तो खमियाजा भुगतना पड़ता है। हमने अभी बालाई इलाकों में पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा में देखा है क्या सूरत हाल हुई है। वहाँ सैलाब आए हैं, जिस तरह जो है क्लाउड बर्स्ट हुए हैं, तो वो जगह ज़्यादा मुतासर है जहाँ कुदरती रास्तों को छेड़छाड़ किया गया था, घर बने हुए थे, रेस्टोरेंट बने हुए थे। तो यहाँ भी कुछ ऐसी सूरत हाल है। इस वक्त आप देखें दर्जनों हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं जो रावी के अंदर बन गई थी। हमने शायद ये समझा कि अब दरिया रावी जो एक नदी बन गया है, एक नाला है, तो अब पानी आना नहीं है। तो देखें इसका खमियाजा भुगतना पड़ रहा है। अब इंतजामिया की नींदें उड़ी हुई हैं। जो बड़े बड़े इन्वेस्टर थे, जिनकी सोसाइटीज़ हैं, जिनकी कॉलोनियाँ हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं, उनको जो है नींद नहीं आ रही। अब वो पूरे की पूरे जो ख़तरे में हैं, ऐलान किए जा रहे हैं कि लाहौर के जो मुज़ाफ़ाती इलाकों में जो उन हाउसिंग सोसाइटीज़ के रिहायशियाँ फ़ौरन खला करें। तो लोग तो रुल गए ना। कोशिश मेरा इंतजामिया कर रही है कि किसी तरह निपटा जाए। सामने जो पुल नज़र आ रहा है ये इस वक्त 78,000 क्यूसेक यहाँ से गुजर रहा है, और रात तक जो है यहाँ पर तकरीबन 1,90,000 क्यूसेक का लाहौर आ रहा है। पीछे से इंडिया ने 2,30,000 का औरेला छोड़ा हुआ रावी में। तो रावी की कैपेसिटी थोड़ी है। तो ये तो जिस तरह इसकी सतह बढ़ रही है, जिस तरह इसके पीछे से आ रहा है, तो मेरा नहीं ख्याल कि लाहौर शहर बच सके। मतलब जो उसके मुज़ाफ़ाती इलाके हैं वो इसलिए भी ज़्यादा नुकसान होगा, इसलिए भी जानी और माली नुकसान हो सकता है कि हमने कुदरती जो रास्ता था दरिया रावी का उससे छेड़छाड़ किया, जैसा खमियाजा हम आज भुगत रहे हैं। इंतजामिया को सुकून है ना ही उन लोगों को जिन्होंने वहाँ पर जो है छेड़छाड़ की कॉलोनियाँ बनाई, उनको जो है वो नींदें आ रही है उनको। तो अब आप ये देखें ना कि उनकी इस हरकत की वजह से भी खुदा न खास्ता जो मेरा शहर लाहौर है
या फिर यहाँ के जो रहने वाले हैं उनको नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। तो इस वक्त ये मौजूदा सूरत हाल है। अब जो जैसे कि सियालकोट वाली साइड है, नारोवाल है, वहाँ पर मुख्तलिफ जगहों पर इसी सैलाबी पानी की वजह से नुकसान हुआ है। इसके अलावा गंडा सिंह वाली साइड पर आप चले जाएँ तो वहाँ पर भी कुछ ऐसी ही सूरत हाल है। तो रावी के इस वक्त ये मनाज़र हैं जो कि हमने आपको अपनी स्क्रीन पर दिखाए हैं। तो कुछ और पॉइंट्स हैं जहाँ पर हम चलेंगे अगली वीडियोज़ में और वहाँ के मनाज़र भी आपको दिखाएँगे।